मिंत्रा 2 जुलाई से हर शनिवार रविवार रात 8 बजे स्टॉप लॉस पर। पेश है एक्स-मेन इंस्टेंट फेयरनेस क्रीम। इसमें एक्टिव वाइटनिंग पेप्टाइड की शक्ति जो डल स्किन और डार्क स्पॉट से लड़े, जिससे बाहर निकले आपका बेस्ट इंप्रेशन। एक्स-मेन फेयरनेस क्रीम 7 फ्रैक्शनल। स्पेशल पर्सन कौन होता है? जो आपको स्पेशल है, जिसके आने से आप जान सकते हैं। ये तुम्हारे लिए सब है। और ये आपके लिए शान। मुझे जांच किया, स्पेशल बनाया। इसलिए आपको स्पेशल भी मिली। अब आएगा नया एंगल, जब बनेगा मशीन और इंसान का लव ट्रायंगल। अगर बहू हमारे जैसे का सोमवार से शुक्रवार रात 8 बजे सिर्फ लाइव ओके पर। एक नाम जो है स्वाद के शिखर पे, शिखर पान मसाला, होली की पसंद लोगों के लिए। क्योंकि कुछ करने के लिए चाहिए पोषण, इसीलिए नए केलॉग्स रागी चोकोज में है प्रोटीन और कैल्शियम का पोषण जो बढ़ते बच्चों के विकास में मदद करे। और ये सब वही चॉकलेटी टेस्ट के साथ, क्योंकि खाएगा तो बिंदास करेगा। कितनी भी तू खींच लकीरें, मुझको आगे बढ़ते जाना है। कितना भी तू बांध ले बल्ले, मुझको तो उड़ जाना